Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
So Prabhuji will speak in English. You understand what is English? There are some Western devotees, also Indian, so he makes it. Thank you, Prabhuji. Their words are revealed to our consciousness. I help so many people and I will help for you also, but the way they express it is not great. ॐ नमो भगवते वासुदेवाय ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरोन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपाग्रामयं ददाति स्वपदान्तिकं वन्देऽहं श्रीगुरु श्रीयुतः पदकमलं श्रीगुरोन्वैष्णवंश्च श्रीरूपं साग्रजातां सहगना रघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनासहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधा कृष्णपदान् सहगना ललिता श्रीविशाखान्वितंश्च नमः ॐ विष्णुपदाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्तस्वामिनिति नामिने नमस्ते सरस्वतीदेवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेषशून्यवादी पाश्चात्यदेशसारिणे पञ्चाकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्येव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभो नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा grateful to all the devotees in this wonderful transcendental Bhakti Vedanta Vidyalaya, Bhakti Vedanta Vidyalaya, Bhagavad Mahavidyalaya. It is actually situated at the lotus feet of Giriraj. The conclusion of all learning and of all knowledge is to be situated at the lotus feet of Krishna. सारे ज्ञान का सारे ही होता है कि कृष्ण के चरणों में स्थान प्राप्त कर लिया और आप सब भक्त जो यहाँ पे रह रहे हैं ऑलरेडी प्राप्त कर लिए एक्चुअली आई कम हियर नॉट टू टीच बट टू गेन इंस्पिरेशन एंड टू लर्न फ्रॉम ऑल द डिवोटीज हियर हाउ टू सीक शेल्टर ऑफ गिरिराज गोस्वामी बताते हैं उपदेशामृत में कि सारे ब्रह्मांड में बहुत सारे पवित्र स्थान हैं In all the universe, the most holy place, Brajamandal. Brajamandal is such a pavitra sthan. And among all the holy places in Braj, Sri Giriraj Govardhan is the supreme. Giriraj Govardhan is such a shreshtha sthan. बड़े-बड़े आचार्य, रूप गोस्वामी, सनातन गोस्वामी, रघुनाथ दास गोस्वामी, सब यही इच्छा करते हैं
will be prayer in Dharapam, Nikata Sthanati. They are aspiring to take shelter of Giriraj Govardhan. Srila Prabhupada's, one of his last desires was to do parikrama of Giriraj Govardhan. Prabhupada Ji Vishati, lekin unki swasthya ko dekhkar wo kar nahi paaye. So, I really consider myself very, very fortunate, very grateful to my dear friend Sri Keshav Prabhu and all the devotees. So only by the mercy of the devotees one can enter into the transcendental abode of the Lord. Vaishnavi Kripasi. And that also on the very special day of Balaram Purim. Aaj ka din bahut vishesh hai, Balaram ji ka Aavirbhav Divas. Kyunki hame jitni bhi adhyatmik pragati hoti hai, wo sab Guru Tattva ye Balaram ji ki kripa se hoti hai. विश्वनाथ ठाकुर बोलते हैं यत्र प्रसादात् भगवत प्रसाद बाय द मर्सी ऑफ द स्पिरिचुअल मास्टर वेन इट इज द मर्सी ऑफ कृष्ण गुरु कृपा से भगवान की कृपा मिलती है और हमारे आदि गुरु प्लस गुरु हैं श्री बलराम जी. इसलिए प्रभुपाद जी बताते हैं कि बलराम यहाँ बल का मतलब स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ. बलराम इज बल उनकी स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ टू फाइट अगेंस्ट माया. वी आर ऑल वॉरियर्स. To join Krishna consciousness movement means to join the army. ये ये भी एक सेना है, आध्यात्मिक सेना. एक बार परम पूज्य जयद्वीप महाराज राधा गोपीनाथ टेम्पल में आए थे. Very kindly visited राधा गोपीनाथ टेम्पल. This was in 1999. After 2 years. 2001, probably by 1999, there was a Kargil war. Kargil लड़ाई हुई. So one a new person, the Sunday feast lecture was there. So a new person asked a question. Why don't you all ISKCON devotees go and join the army and help fight against Pakistan in Kabul? Aapsab jaake sena join karo. So Janmar said, we are already joined. We are part of KLF, Krishna Liberation Forces. Hum already sena mein hain. Jo bhi Hari naam le raha hai, wo Maya ke virudh lad raha hai. And the battle is not easy. It's a struggle. Struggle. Maya ki guru ladna struggle. When devotee asks question to Prabhupada, I am chanting Hare Krishna, still the mind is wondering, how long this will go on? Kab tak chalega? Prabhupada replied, this is a tug of war. You know what is tug of war? Game khelte na bachpan mein. Okay, school leela yaad ho gayi, education leela. Ek taraf yahan khinch rahe, ek taraf wahan khinch rahe. Tug of war chalta hai. तो कभी कभी क्या होगा, हमारा मन एकदम केंद्रित होगा, कभी कभी गलत होगा, कभी माया के बहुत विचार आएंगे, कभी सेवा पे विचार आएंगे. समटाइम वी कम इन द मोड ऑफ गुरु, समटाइम पैशन, समटाइम वी स्लीपी. बट इफ यू जस्ट डू नॉट गिव अप चैंटिंग देन इन द एंड यू विल विक्टरीज. अगर हम एंड का नाम लेते रहे सफलता निश्चित. कृष्णा इज यत्र योगेश्वर कृष्ण, वेयरएवर देयर इज कृष्णा देयर इज विक्ट्री. सो टू बी पार्ट ऑफ ISKCON needs to be part of an army dedicated to preaching Krishna consciousness, Krishna bhavana ka prachar karne ke liye. Aur prachar karne ke liye hame adhyatmik shakti chahiye. To aaj ke din agar hum prarthna karte hain aur extra jap karte hain aur seva karte hain to Balaram ji ki kripa milti hai, jisse hum adhyatmik kshetra mein aur aage badh sakte hain. We get strength from Balaram, or Balaram through Srila Prabhupada, through the present spiritual masters. एकाकी आमार नहीं पाय बल हरि नाम संकीर्तने तुहि कृपा कोरी सतबे तुदीह देहु कृष्ण नाम धने. हम गुरु और वैष्णव से प्रार्थना करते कि मेरे को हरि नाम में श्रद्धा दो. कृष्ण कृष्ण जैसे पंच थ्रू गुरु थ्रू बलराम जी. सो टुडे डे फॉर इंटेंस प्रेयर्स एंड मेडिटेशन the lotus feet of Krishna Balaram. Krishna Balaram should prarthna karo. I am very weak. I have no strength. Shakti buddhi nahi. I have no strength nahi. I am completely dependent on your mercy. So Lord Balaram is non-different from Krishna. Prabhupada ji bolte hain Krishna Balaram dono ek hi hain. Khali color ka antar hai. Krishna shyam varna ke hain aur Balaram ji gaur kya hai. एक बड़ी बात से एक कहानी बताते हैं, ये थोड़ा डिफरेंट टाइप की कहानी है.
ब्रजवासी बताते हैं कि एक बार कृष्ण बलराम अपने मित्रों के साथ खेल रहे हैं, अचानक बलराम की एक पार्टी हो गई और सब कृष्ण के सामने हंसने लगे, हंसने लगे, कृष्ण का मजाक कर रहे। कृष्ण को बहुत एम्बरसिंग लगा, क्या हुआ, किसका मजाक कर रहे, आपका मजाक कर रहे, अरे कन्हैया तुम तो यशोदा के लाला नहीं हो, तुम जो हो नंद के बेटे नहीं हो, यू आर नॉट द सन ऑफ नंद और यशोदा, क्यों, क्योंकि देखो यशोदा गोरी है, नंद बाबा गोरे हैं, फिर आप काले कैसे निकले, और शिकारी ने जन्म होते ही आपको जंगल में छोड़ दिया, नंद बाबा बड़ी दया करके आपको लेकर आ गए, और हंसने लगे, सब लोग हंस रहे हैं, बुरा लग रहा है, जैसे आप बड़े हैं छोटे बच्चे को, भरत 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 फादर मदर इज या ब्रजेंद्र पूज सर, ओ ब्रजेंद्र पूज हमारे, वी आर नॉट टू मुंबई, बिकॉज आई टेल भरत ब्रजेंद्र पूज इज नॉट योर फादर, आपके पिताजी नहीं है, मदर है, पिताजी का नाम वो पिताजी नहीं है आपके ना, नहीं है, ये लीला लाइव हो रही है, रिकॉर्डेड नहीं, लाइव लीला हो रही है, मतलब वी आर प्लेइंग द रोल ऑफ कृष्ण एंड आई एम बलराम, बच्चों में कितनी मासूमता होती है, कितनी सरलता होती है, ऐसे मेरे अंदर हो तो बोले मेरे पापा कौन है, देखो श्याम सुंदर, मदर कौन है, राधा रानी, आपकी व्यवस्था कौन करेंगे, मेरे मम्मी पापा करेंगे, यहाँ जाओगे जहाँ वो ले जाएंगे, इतना सरेंडर हो जाए जी तो कितना खुशी हो जाए। भक्तिन ठाकुर के भजन में पढ़ रहा था, फिर बोलते आत्मनिवेदन तुया पदे कोई होई नो परम सुख दुख दूरे गेला चिंता न होई, चोली के ये सरेंडर के बलराम कृष्ण, तो बलराम जैसे मजाक कर रहे थे, कन्हैया तुम तो नंद बाबा के लाला नहीं हो, तुम्हारा जन्म तो शिकारी से हुआ, रोने लगे, कन्हैया रो रहे हैं, कृष्ण का रोना भी एक देवी एक्सटेसी, एक बार सोचते हैं कि भगवान मतलब उनमें कोई भावना नहीं होती, वो हंसते नहीं रोते नहीं, बिल्कुल जड़ जैसे रहते हैं, लेकिन प्रभुपाद जी ने अपने गुरु महाराज का अवसर में लिखा, एब्सोल्यूट इज सेंशियंट, दाओ इज प्रूव, इम्पर्सनल कैलामिटी दाओ इज रिमूव्ड, आपने सिद्ध किया कि परम सत्य एक व्यक्ति है, भगवान में भावना होती है, वो भी खुश होते हैं, वो भी नाराज होते हैं, वो भी हंसते हैं, वो भी रोते हैं, जब आप सिंसियरली भगवान का नाम पुकारते हैं तो कृष्ण दौड़ते हुए आते हैं, प्रभुपाद जी लिखते हैं, चैंट हरे कृष्ण राधा एंड कृष्ण डांसिंग ऑन योर टंग, राधा कृष्ण नृत्य कर रहे हैं, सही चेतना तो आप अनुभव करते हैं। और मैं एक प्रभुपाद जी का लेक्चर सुन रहा था, प्रभुपाद जी बोलते हैं कि जस्ट बाय द टच ऑफ द हैंड्स ऑफ नरसिंहदेव प्रहलाद महाराज बिकेम प्यूरिफाइड, भगवान जब नरसिंह से प्रकट होते हैं हिरण्यकशिपु को ओपन हार्ट सर्जरी करने के बाद फिर वो प्रहलाद के सिर को हाथ लगा, प्रभुपाद बोलते हैं कि द सेम रिजल्ट कैन बी ऑब्टेन्ड बाय चैंटिंग हरे कृष्ण, अब हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, अब हरे कृष्ण मंत्र बोले कृष्ण आपकी जीवा पर नित्य कर, कितना हमें अटेंटिव होना चाहिए, आज के दिन स्पेशली बलराम जी से प्रार्थना करनी चाहिए, स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ दो नाम लेने के लिए शक्ति, जैसे नम्रता से मेरे को ग्लोरीफाई कर रहे थे, नाम पूछी नहीं, मेरे को नाम पूछी वास्तव में नहीं है, लेकिन मैं थोड़ा नाटक करता हूँ, मैंने जगह पर सुना है कोई चीज़ आप इमिटेट करते रहो ना बार बार तो धीरे धीरे रुक ना आए, सिंसियरली इमिटेट करो, नॉट टू एक्ट इम्प्रेस भी करो, एक प्रोपर को लास्ट व्हाट इफ आई एम नॉट फीलिंग एंथुसियास्टिक, प्रोपर सेड एक्ट एंथुसियास्टिक, इच्छा नहीं करो तो भी करते, शुरुआत में कहाँ इच्छा थी मंगल आरती में आने की, फिर भी उठना होता है, उठते उठते फिर आदत पड़ जाती है, शुरुआत में पाठशाला में जाने की इच्छा नहीं होती फिर भी हम जाने लगते हैं, ऐसे नाम जब में भी शुरुआत में टेस्ट नहीं भी आए कभी करते रहे करते रहे, 16 हो जाने के बाद कोई सेवा नहीं है फ्री टाइम करते रहे करते रहे, बिकम एडिक्टेड टू द होली नेम,
defect in his, although younger in age, but I defect in his elder in bhakti, you know, that's his serious end. So, and from Sri Keshe Prabhu was, he is telling that I introduced him to Kunal, but that is a part of the Lord, because I helped him, Krishna helped me. We don't know who is really advanced. That's why better is to think everybody is more advanced than me. Then you will not get pride. हर एक अपने सुपीरियर मान है, जैसे रोम अर्शन वाला प्रॉब्लम नहीं आएगा, बलराम जी रोम अर्शन की कृपा करते हैं वो प्रॉब्लम नहीं आएगा। मैं बता रहा था, फिर यशोदा माता के पास गए, कन्हैया रोने लगे, भैया बोली क्या हुआ, भैया भैया दाऊ जी क्या बोल रहे हैं, क्या बोल रहे हैं, बोले कि आप मेरी मम्मा नहीं हो, आप मेरी माँ नहीं हो, और मेरे पापा पिता नहीं है। किसने बताया आपको? बलराम जी झूठा बोल रहे हैं, सब गलत बोल रहे हैं। कन्हैया बोले कि माया अगर सही है कि मैं आपका बेटा हूँ तो भगवान के सामने उनके घर में नारायण के विग्रह के सामने मैं ये पास में विग्रह के सामने बोल रही हूँ, मेरे लाला हो नंद बाबा तुम्हारे पिता हैं। एक आने बुक्स में नहीं है लेकिन बड़े ब्रजलीला भी स्पीक समटाइम्स वो स्वीट होता है ब्रजलीला। तो बलराम जी का तत्व और क्या बताया गया, चैतन्य चरितामृत बताया गया कि कैसे कृष्ण के फर्स्ट एक्सपांशन है, कृष्ण के फर्स्ट अवतार बलराम जी। एक्चुअली कृष्ण बलराम अभिन्न है और वो अलग अलग लीलाओं में आते हैं, राम लक्ष्मण कृष्ण बलराम गौर मिलता है। राम लक्ष्मण लीला हम देखते हैं, लक्ष्मण जी का क्या स्पेशल कॉन्ट्रीब्यूशन है, व्हाट इज हिज टीचिंग सर्विस एटीट्यूड, कितना सेवा करने में तल्लीन है। जब भगवान राम विश्वामित्र मुनि के साथ जाते हैं लक्ष्मण भी साथ में जाते हैं, राम और लक्ष्मण हमेशा और साथ में रहते हैं, वन वाज देयर बीइंग टुगेदर। एंड देन व्हेन लॉर्ड राम डिसाइड्स टू गो टू द फॉरेस्ट लक्ष्मण सेज आई आल्सो वांट टू एकॉम्पनी, मैं भी साथ में जाना चाहता हूं। जनरली हम जो दो भाई हैं और एक को एक छोड़ के जाए इतना बढ़िया, ठीक है ठीक है आप जाइए, हम आपके लिए प्रार्थना करेंगे, प्रॉपर्टी आपके इतना हिस्सा रख लेंगे, कितना अफेक्शन है, कितना लक्ष्मण में जो गुरु तत्व है, गुरु इज वन इज सुप्रीम पर्सनैलिटी ऑफ सर्वेंटर गॉड है, वो दास है और वो भी सर्वश्रेष्ठ दास है। और बलराम जी हमें सिखाते हैं कि कैसे सेवा करना बिना किसी एक्सपेक्टेशन के, आई टू बी। लक्ष्मण जा रहे हैं वनवास में, भगवान राम को रोकने का प्रयास कर रहे हैं, तो नहीं मैं जाना चाहूँगा। और वनवास में ऐसा नहीं है कि बहुत सुंदर यू नो बेड लगे हैं, तपस्या करना पड़ रहा है, तो तैयार है। आप देखोगे भगवान के साथ लक्ष्मण जी 14 साल रहे और 14 ईयर्स, यू नो व्हाट वाज द डाइट ऑफ लक्ष्मण, व्हाट वाज ही ईटिंग, फ्रूट्स रूट्स और हलवा पूरी पकौड़ा पिज्जा, यस एनीबडी नोस लक्ष्मण का डाइट क्या था, नथिंग, और 14 ईयर्स अभी हमारा 12 बजे का फास्टिंग है, ऑलरेडी आई एम थिंकिंग हाउ 8:20 हो गया, 3.5 आवर्स मोर काउंट डाउन हैज स्टार्टेड, आई एम ऑलरेडी थिंकिंग, स्पेशली आई होप द इंफॉर्मेशन ऑफ केशव प्रभु आई विल गेट सम स्पेशल प्रसाद टुडे कमिंग द फर्स्ट टाइम इन, आई एम ऑलरेडी मेडिटेटिंग इन माय हार्ट अंतरंग लीला, इट्स वेरी डिफिकल्ट टू फास्ट फॉर आवर ट्रेडिशन नेशन, बट लक्ष्मण इज फास्टिंग फॉर 14 साल तक कुछ खाना नहीं पीना नहीं सोना नहीं, क्यों, क्योंकि मेघनाथ इंद्रजीत को मार रहा है। और देखते हैं आप नासिक में जाओगे, आप में से कितने लोग नासिक गए, नासिक में देखो कालाराम मंदिर, कालाराम मंदिर वो स्थान था जहाँ पर भगवान राम के लिए निवास बना, तो लक्ष्मण थोड़ी दूरी पे निवास करते और निगरानी रखते। चित्रकूट, चित्रकूट तो पितामह के घर के पास में ही है, घर बदल संत पहले पूर्व आश्रम वेरी नियर यूर चित्रकूट, आप इसी कितने लोग गए चित्र को, श्री केशव प्रभु को रिक्वेस्ट कर गए दर्शन whenever there is no service here, not there. Whenever there is service, so important taking care of so many devotees. With you. Well, I will come, that is understood. Because I need some excuse. I just need some excuse to come to the dham. By coming to dham, we get to you. लेकिन आप जिस बोर्ड में रह रहे हैं, तो उसके कुछ भी नहीं है। चित्रकूट में आपने देखा वो जगह जहाँ पे लक्ष्मण रहते, लक्ष्मण जी का दूर है, लक्ष्मण स्टेइंग एट अ डिस्टेंस एंड ही जस्ट सर्विंग अराउंड राम, एंड हाउ मच एम्बैरेसिंग सिचुएशन समटाइम्स
भगवान राम बोल रहे लक्ष्मण यहीं पर रुको, मैं जा रहा हूँ हिरण का पीछा करने के लिए। और थोड़ी देर बाद जब भगवान तीर मारते हैं तो लक्ष्मण सीधे आवाज सुन के सीता देवी बोलते लक्ष्मण जाओ जाओ, राम राम को मदद की जरूरत नहीं है, ये राक्षस बोल रहे हैं, नहीं अब जाओ। नहीं सीता देवी ने इतने कड़वे शब्द बोले कि तुम मेरे साथ भोग करना चाहते हो, मैं राम की पत्नी हूँ, राम के सिवा किसको देखूंगी भी नहीं। लक्ष्मण को इतना बुरा लगा, जाना पड़ा। वहाँ जाने के बाद भगवान राम ने फायरिंग की, बड़ा भाई बने कभी सुन लिया कभी सुना लिया। बलराम इज नॉट ओबीडिएंट बट ए कंसोनेंट है। बलराम जी का तत्व समझना बहुत मुश्किल है, मतलब तत्व थ्योरेटिकली इजी है, प्रैक्टिकल है। थ्योरेटिकली बलराम इज कृष्ण, ओनली डिफरेंस इन कॉम्प्लेक्शन, वेरी पावरफुल। कृष्ण बलराम की लीला स्थली है हमारे इस्कॉन टेम्पल वृंदावन, और ये भी गोवर्धन में, गोवर्धन के बारे में घंटा है मंत्री बला हरिनाथ बलिया ये राम कृष्ण सरदरण स्पष्ट प्रवेश करने है। जब मैं यही मेडिटेट कर रहा था तो कितना भाग्य है कृष्ण बलराम के दिन गिरिराज गोवर्धन के दर्शन हुए। ये साधारण कृपा नहीं है, ये बहुत विशेष कृपा। और आप सब तो यहाँ रह रहे हैं, उनको तो परमानेंट कृपा है, असल तो ग्रीन कार्ड है, मेरा टेम्पोरेरी वीजा है, 15 दिन बाद वापस पुनः जाना है, लेकिन आप सबको यहाँ परमानेंट मिल रहा है। आई वुड से मैं बोलूँगा यहाँ रहकर अगर झाड़ू लगाने की भी सेवा मिले तो खुशी से करनी चाहिए बिना पेमेंट के। अगर कोई झाड़ू लगाने की बोले बड़े धाम में गोवर्धन में तो बड़े खुशी से, क्यों? क्योंकि ये कृष्ण की स्थिति है। यहाँ तो कोई भी एनी सर्विस डन टू द धाम इज वेरी वेरी स्पेशल। सो इट इज नॉट बाई ऑर्डिनरी फॉर्च्यून दैट वन कम्स टू गोवर्धन, बाई द मर्सी ऑफ लॉर्ड बलराम गुरु तत्व। बलराम जी जैसे कि आप सब कथा जानते हैं, बलराम एक और पॉइंट बता रहा था, बलराम के एक्सपांशन है वासुदेव संकर्षण प्रद्युम्न और अनिरुद्ध। हम पहले राधा गोपीनाथ टेम्पल ज्वाइन किए थे तो बहुत कम भक्त थे, हम 6 ही भक्त थे। राधा गोपीनाथ प्रभु, श्यामानंद प्रभु, सनत कुमार प्रभु, देवानंद प्रभु जो थे, स्वामी महाराज और मैं गोविंद गौरवपुर रूप स्थान के बाद में। तो महाराज दादानाथ महाराज पर्सनली क्लास लेते थे चैतन्य चैतन्य क्लास, अभी एग्जाम देना पड़ता था, हम लोग एक्रोनिम बनाते शॉर्ट फॉर्म, जैसे एक्सपेंशन याद रखना है वासुदेव संकर्षण प्रद्युम्न, कैसे याद रखेंगे? वेस्पा वेस्पा स्कूटर से तो VSP है, फिर चैतन्य चैतन्य सो मेनी नेम्स जो 24 एक्सपेंशन वासुदेव संकर्षण प्रद्युम्न अनिरुद्ध शंकर चक्र गदा पद्म, गदा चक्र शंकर पद्म, पद्म चक्र गदा शंकर, ठीक है। शिवों के सामने उन्होंने ऐसे सूर्य के सामने दीपक ऑलरेडी टीचिंग कर रहे हैं। तो ये बलराम जी का तत्व, उन्हीं से फिर महाविष्णु आते हैं, उन्हीं से फिर शिरोदक्षय विष्णु, गर्भदक्षय विष्णु, दे आर ऑल एक्सपेंशन ऑफ बलराम। एंड बलराम इन द फॉर्म ऑफ अनंत शेष is holding in every universe and is not feeling heavy weight. तो मेरे को बोले बैग उठाओ 5 किलो 10 किलो 50 किलो को ठीक है, थोड़ी देर उठा के थोड़ी आप उठा लो, लेकिन अनंत शेष सब धारण कर फिर भी भगवान का गुणगान कर, अनंत शेष अपने अनंत प्राणों से भगवान का गुणगान कर रहे हैं, कॉन्स्टेंटली चैंटिंग हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। कितनी महान है भगवान कृष्ण की लीला है गौ लीला, अनंत शेष अपने हजारों प्राण से हजारों साल तक गुणगान करें तो भी अंत नहीं पाते। लॉर्ड अनंत शेष ग्लोरिफाइंग लॉर्ड चैतन्य, बट स्टिल ही कैन नॉट कंप्लीटली डिस्क्राइब द पास्ट टाइम लॉर्ड चैतन्य परफॉर्मड इन वन मोमेंट। अमेजिंग, हाउ इज इट पॉसिबल दैट द पास्ट टाइम परफॉर्मड इन वन मोमेंट कैन नॉट बी डिस्क्राइब इन थाउजेंड्स ऑफ इयर्स बाय अनंत शेष, इनकंसीवेबल। अनंत शीर्ष अनंत पावर
How can Ananta not describe the Ananta past tense? The Lord's Leelas are constantly expanding, His names are expanding. By the time you can count all the names, there will be new names. By the time you count the Leelas, there will be new Leelas. It is really bewildering. It is beyond human imagination. The glory of Lord Balaram and Lord Krishna. A little bit about His appearance, aap sab jante hain. Balaram ji, pehle to Vasudev aur Devaki jab Kans ke jail mein the, to ek ek karke 6 putra hue. ये छह पुत्र आचार्य बताते हैं ये छह अनर्थ हैं काम क्रोध लोभ मद मोह मत्स्य और ये छह पुत्र को कंस मारते हैं ये कंस यहाँ पर क्या सिग्निफाई करता है कंस इज फियर ऑफ मटेरियल एग्जिस्टेंस माया का डर अगर भक्ति में प्रगति करना है थोड़ा माया से डरना चाहिए वी शुड बी फियरफुल ऑफ माया प्रभुपाद सेड इन वन प्लेस दैट माय ओनली रिग्रेट इज माय डिसाइपल्स आर नॉट सफिशिएंटली अफ्रेड ऑफ माया डरना चाहिए यस आई एम फॉल डाउन आई एम कॉल्ड कृष्णा ऑफ माया बिकॉज़ दैट फियर दैट आई फॉरगेट कृष्णा देन वी बिकम मोर इंटेंस इन आवर हियरिंग एंड चैंटिंग एंड आवर सेंस सो दिस सिक्स अनर्थस दे आर काम क्रोध लोभ मद मोह तो बस सातवें गर्भ के रूप में बलराम जी आए तो बलराम अपीयर्स टू प्रिपेयर फॉर द अराइवल ऑफ कृष्णा बलराम जी कृष्ण के आगमन की तैयारी कर रहे गोविंद महाराज के सुंदर लेक्चर बताते हैं कि बलराम जी के पास एक हल है प्लाव क्लब तो ये हल है जैसे अगर खेती करनी है तो हल से जोता जाता है प्लाव हमारे हृदय में हमारे हृदय खेती की तरह उसको उपजाऊ बनाने के लिए कृष्ण भक्ति प्रकट करने के लिए बलराम के प्लाव चाहिए बलराम की कृपा बलराम की कृपा यानी गुरु गुरु वाक्य गुरु के इंस्ट्रक्शन कभी कभी गुरु के इंस्ट्रक्शन थोड़ा कठोर लगते हैं ये ड्राइंग कर रहे हैं तो वो थोड़ा कष्ट लगता है लेकिन फिर भी हम उसको नहीं किया इसलिए प्रभुपाद और सब वर्तमान गुरुओं की शिक्षा है कि हम सवेरे उठ के जप करें सुबह मंगल मंगल आरती करें और सेवा करें जो भी हम कर सकें करते करते धीरे धीरे हमारा हृदय शुद्ध बन जाता है और फिर भगवान कृष्ण की भक्ति साक्षात भगवान के दर्शन हो सकते हैं तो एक और चीज़ बताई गई कि ये जो छह पुत्र थे ये ब्रह्मा जी के पुत्र थे और जब वो हंसे ब्रह्मा जी की व्यवहार को देखकर तो उनको शाप मिला और फिर बाद में असुर परिवार में जन्म लिए और अंत में वो देवकी के पुत्र के रूप में आए और काल में भी जो थोड़े दिनों में काल में भी तो वही कंस हो गए और उसका वध किया तो ये थोड़ा सा उनके जन्म के बारे में बलराम जी जब सातवें गर्भ में प्रकट हुए तो पूरा दैवीप्यान हो रहा था भगवान ने योग माया को आदेश दिया कि ये मेरे ही विस्तारित स्वरूप अनंत शेष आप इनको देवकी के गर्भ से रोहिणी के गर्भ में स्थानांतरित कर दो और भगवान के आगे को शिरोधार्य करके योग माया ने इनको रोहिणी के स्थानांतरित कर इसलिए बलराम जी का एक नाम रोहिणी नंदन रोहिणी तनया रोहिणी सुकर रोहिणी कुमार बलराम जी के बहुत सारे सुंदर नाम रोहिणी देवकी ऐसे वसुदेव की 18 पत्नियां थी और वो देवकी उनके साथ थे लेकिन कंस के और दूसरे अत्याचारों के डर से वो अलग अलग जगहों पे सुरक्षित थे तो रोहिणी नंदन और बलराम जी का एक नाम संकर्षण भी हो जाता है तो दोनों कुलों को जोड़ रहे हैं और एक नाम बलराम बलदेव बलराम जी हम देखेंगे लीलाओं में जो डिस्कस करेंगे कृष्णा रूप से बलराम जी को कई बार क्रोध भी आता था जब रोमहर्षण सूत खड़े नहीं उनका स्वागत करने के लिए बलराम जी इतने गुस्से हो गए उन्होंने छोटा सा एक घास का तिनका लिया और स्वाहा रोमहर्षण सूत की मृत्यु हो गई अभी रोमहर्षण सूत का अपराध देखिए और जगाई मदई का अपराध देखिए किसका अपराध ज्यादा है रोमहर्षण सूत तो एक वर्बल मेंटल ऑफेंस है जिसमें आया और खड़े नहीं हुए कोई ड्यूटी इज नॉट अ बिग ऑफेंस लेकिन कोई आपके जैसे लाठी ले गए भागो यहाँ से तुम क्यों आ गए भगाएगा तो मीठी मीठी से भगाएगा ना
लेकिन मैं लाठी से मारना और उससे भी डेंजरस जगह बताएंगे मिट्टी के मटके से बाहर के लहू लहान किया भगवान नित्यानंद रूप के देव जो संकर्षण है वो प्रणाम है लेकिन नित्यानंद रूप मुस्कुरा रहे अलम अपीत जीव द्वारे द्वारे फॉलिंग एट द फीट ऑफ दोज हु आर ऑफेंडर्स अपराधियों के चरणों में गिर के उनसे प्रार्थना कर रहे हैं कि आप हरे कृष्ण मंत्र गाओ हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे दैट इज द सुप्रीम मर्सी बलराम जी आल्सो मर्सीफुल वी कैन नॉट से नॉट मर्सीफुल बट डिफरेंट मैनिफेस्टेशंस अलग अलग कोई तीखी चटनी है कोई मीठी चटनी है कोई धनिया की चटनी है कोई इमली की चटनी है सबकी आवश्यकता है भगवान जानते हैं किसको कौन सा डोज देना है गुड फॉर अस वी शुड सिंपली प्रे टू बलराम दैट प्यूरिफाई मी व्हाटएवर इट टेक्स इफ बाय बीइंग अ पावरलेस स्पीकर आई कैन बी प्यूरिफाइड मी टू पावरलेस गरीब बनने से अगर मेरे को कृपा जल्दी मिलती है तो गरीब विद्वान बनाने की कृपा मिलती है विद्वान बना मूर्ख बनाने की कृपा मिलती है तो मूर्ख बना दे अच्छे स्वास्थ्य में रहने से अच्छी कृपा मिलती है तो अच्छा अगर मेरे स्वास्थ्य खराब होने से भक्ति बढ़ती है कर दो मुझे कोरोना पॉजिटिव कर दो नेगेटिव कर दो जो भी करो बस मेरे हृदय में भगवान के प्रति प्रेम बढ़ता है बलराम जी हैं ये हमारे आदि गुरु हैं और उनकी कृपा से ही कृष्ण के चरणों में प्रेम बलराम जी के सुंदर बाल्य लीलाओं को हम देखते हैं कृष्ण बलराम कैसे रेंग रहे छोटे बालक के रूप में एक महान भक्त हुए हैं जिनका नाम है रघुपति उपाध्याय नाम सुना है रघुपति उपाध्याय चैतन्य मैं भागवत क्लास बोलता हूँ चैतन्य चैतन्य आ ही जाते हैं एक बार डिवोटी वो क्लास की तरह प्रभु जी आज की मत भागवत क्लास है कि चैतन्य भागवत क्लास है मैंने बोला जय गौरव जय कृष्ण जय जगन्नाथ और दूसरी बात है कि प्रभुपाद ने भागवत के इंट्रोडक्शन में क्या दिया 25 पेज 30 पेज तो क्या प्रिंटिंग मिस्टेक था या प्रभुपाद जानते नहीं थे क्या बोल रहे हैं मुस्कुराते हुए चैतन्य महाप्रभु स्वयं भगवान अवतार ही बोला जाता अवतारी चैतन्य अवतारी एक बार प्रभुपाद इंटरव्यू ले रहे थे दीक्षा के लिए आप सोचिए कैसे रहे प्रभुपाद इंटरव्यू ले रहे आधे आधे चीजें तो भूल जाएंगे डर के मारे प्रभुपाद बोले हु इज लॉर्ड चैतन्य चैतन्य आप लोग कौन है जवाब दिया लॉर्ड चैतन्य द इनकार्नेशन ऑफ कृष्ण नो रॉन्ग ही इज कृष्ण हिमसेल्फ नमो कृष्ण कृष्णा है कृष्ण चैतन्य तो बलराम जी कृष्ण क्रिया के बारे में रघुपति उपाध्याय बोलते हैं कि कोई लोग शुद्धि की आराधना करते हैं कोई स्मृति की कोई महाभारत की आराधना करते हैं लेकिन मैं नंद महाराज की आराधना करता हूँ जिनके आंगन में परम ब्रह्म एक बालक के रूप में रेंग रहे अहम ही नंदम वंदे नंद बाबा कर रहे कृष्ण बलराम लीला कर रहे कितना सौभाग्य है देखिए नल कुबेर मणिगिरि को शाप मिला कि पेड़ बन जाओ लेकिन कहा ब्रज धाम में मैं भी सोच रहा था कि मैं गलत काम करना नहीं चाहता लेकिन गलती हो जाए और ऐसा शाप भी मिल जाए कि ब्रज में कोई पेड़ बन जाए कोई कीड़ा बन जाए कोई कुत्ता बन जाए वो भी कितना भाग्य गोवर्धन के पास में कई कई ऋषि मुनि हैं जो पशु शरीर में या कभी कभी कोई केव के अंदर छिप कर भजन कर रहे थे इतनी महान जगह है इसका महत्व मैं सही में नहीं जान पा रहा थोड़ा थोड़ा पता है इसलिए यहाँ पर आए हैं इधर गोवर्धन की महिमा तो पूरे पर कई सारी किताबें लिखी जा सकती हैं जो भगवान की लीलाएं यहाँ पर हुई हैं और हो रहे हैं क्योंकि भगवान की लीला तो शाश्वत है तो बलराम जी कृष्ण के साथ बहुत सारी मनोहर लीला करते हैं और एक दो लीलाएं हैं बाल्य लीला में से जो प्रभुपाद जी कृष्ण रूप में बताते हैं एक है प्रणम्बासुर का वध और दूसरा है धेनुकासुर पहले किस तरह मृत्यु होती है धेनुकासुर या प्रणम्बासुर जो गला था ना गलों को जल्दी कृपा मिल गई
हम लोग कभी कभी गधा बहुत अच्छा नहीं माना जाता, लेकिन अगर वो कृष्ण के हाथ मृत्यु होते हुए माना भक्ति में कोई क्वालिफिकेशन नहीं हो तो भी भगवान स्वीकार कर ले, खाली इच्छा होनी चाहिए सेवा करने, कोई क्वालिफिकेशन नहीं, मटेरियली भी बुद्धि ज्यादा नहीं है, पैसे ज्यादा नहीं है, सुंदर शरीर नहीं है, और आध्यात्मिक रूप से भी मन चंचल है, भौतिक इच्छाएं प्रबल है, फिर भी अगर इच्छा है मुझे भक्ति करनी है तो बलराम जी की कृपा से भक्ति कर सकते। तो इस सुंदर कथा का वर्णन 15वें अध्याय में आता है कृष्णा पुस्तक में, जिना पुस्तुता है, और ये भी हमारे हृदय के एक अनर्थ है। भक्तिविनोद ठाकुर बताते हैं कि डीमंस इन कृष्ण लीला, अलग अलग जो असुर हैं, पूतना, बकासुर, अगासुर, जनकासुर, कालिया, ये अनर्थ हैं जो हमारे हृदय के अनर्थ हैं, जो कथा सुनने से दूर हो सकते हैं। श्रीला प्रभुपाद बताते हैं कि भगवान कृष्ण 5 साल तक कुमार अवस्था में थे और उसके बाद उनकी पौगंड अवस्था शुरू होती, जब वो फिर बड़े हो जाते हैं और उनको गायों की सेवा दी जाती है, पहले बछड़े चला रहे, कृष्ण गोपाल है, कृष्ण गोविंद है, गाय कृष्ण को बहुत प्रिय है, और कृष्ण अपने बड़े भैया ताऊ जी से बातचीत कर रहे हैं, हे बलराम जी आप इतना सबसे श्रेष्ठ हैं, आपके चरण कमल की वंदना देवता भी करते हैं, ये देखो ये सामने पेड़ है, ये झुक रहे हैं, मानो आपको प्रणाम कर रहे हैं। वास्तव में जो पेड़ होते हैं वो वृंदावन के पेड़ साधारण पेड़ नहीं है, ऐसे पेड़ की योनि तो पाप योनि मानी जाती है, लेकिन वृंदावन में जो पेड़ हैं वो साधारण नहीं है, लेकिन कृष्ण बलराम का दर्शन हो रहा है। ये देखो ये जानवर है, ये भी आपका स्वागत कर रहे हैं, इस तरह कृष्ण बलराम लीला कर रहे थे। कभी कभी कृष्ण अपने सखा की गोद में लेट जाते, कभी कभी कृष्ण अपने मित्रों को पंखा करने लगते, ये साख्य रस है। बलराम जी कृष्ण की सेवा में हर रस में है, साख्य रस में भाई के रूप में, और बड़े भाई होने के कारण वात्सल्य रस है, और अनंत मंजरी के रूप में माधुर्य रस है, और दास्य भगवान की सेवा भी कर रहे हैं, तो परफेक्शन ऑफ ऑल रस, सारे रसों की पूर्णता बलराम जी में है। तो बलराम जी का तो गुणगान कर रहे हैं कि आप सारे पेड़ आपको प्रणाम कर रहे हैं। कभी कभी कृष्ण देखते हैं कि बलराम जी थोड़े थक गए हैं और एक मित्र की गोद में लेटे हैं, तो कृष्ण दौड़ते आकर बलराम जी के पैर मसाज करते, नहीं तो बलराम जी के मित्रों के भी, भगवान भी अपने भक्तों की सेवा करने में आनंद लेते हैं, तो हमें क्यों हिचकिचाहट होनी चाहिए। भगत सेवा परम स्थिति प्रेम लतिका का मूल, ये भक्तों की सेवा है वही प्रेम लतिका के मूल है। तो यहाँ पर कृष्ण कभी कभी अपने मित्रों को पंखा कर रहे हैं, कभी कभी एक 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 पेड़ की शाखा लेकर उसके ऊपर लेटे हुए हैं, और उस समय कुछ मित्र श्रीदामा स्तोक कृष्ण और सुबल कृष्ण बलराम के पास आए, एक निवेदन लेकर बड़े प्रेम के साथ बड़े स्नेह के साथ बोलने लगे, हे बलराम आपकी भुजाएं बहुत शक्तिशाली हैं, हे कृष्ण आपने बहुत सारे असुरों को मारा है, यहाँ पर एक बहुत सुंदर वन है जिसका नाम है ताल वन, यहाँ पर बहुत मीठे मीठे फल हैं, और श्री सुगंध सब जगह पर फैल रही है, लेकिन वहाँ जाना संभव नहीं है क्योंकि वहाँ पर एक असुर रहता है, धनुकासुर, और ये बहुत बहुत ही विचित्र असुर है, ये गधे के रूप में, वैसे असुर सारे गधे होते हैं लेकिन इनका रूप भी गधे का है, और अकेले नहीं, जनक असुर उसके भाई उसके चाचा के लड़के उसके सब पूरा फैमिली ऑफ एसिस सब गधे हैं। तो ये जो असुर है ये नहीं चाहता कि कोई उसके इलाके में आए, सत्य मेरी भावना होती है ये मेरी प्रॉपर्टी है, घर मेरा है, ब्रह्मचारी तो लॉकर मेरा है, सब कुछ है तेरा, फिर चेकबुक मेरा, जय जगदीश है, यह मेंटालिटी है कि मैं और मेरा, जनक असुर का भाव, अन्य सारी चीज़ों को एकत्र करना, मैं अपने आप को बता रहा हूँ मेरे अंदर भी हो जाता है, कभी कभी लगता है कि चलो एक एक
फोन चाहिए, फिर लगता है दूसरा चाहिए, फिर लगता है मोबाइल चाहिए, लैपटॉप चाहिए, बढ़ते जाता है ये भी बहुत ही कभी कभी जरूरी भी होता है जूम क्लास ले लें फ़ोन करने दो रखना पड़ता है, लेकिन ये जो मैंटेलिटी है संग्रह करने की ये भक्ति के लिए बाधा होती है। बलराम से प्रार्थना कर सकते हैं तो दूर करने के लिए कृष्ण बलराम को निवेदन करते हैं कि आप अगर चलें या असुरों का वध करें यहाँ पर बहुत अच्छी सुगंध आ रही है, कृष्ण आपको नहीं आ रही, कृष्ण बलराम ना मित्र मान रहे। अभी हम जैसे गुरु के सामने जाते हैं अमीर गुरु महाराज वहाँ के अच्छे फ्रूट्स मिल रहे हैं, आप जरा दे दो पैसे मैं लेकर हूँ अपने लिए, अब तो बहुत ही अपराध हो जाएगा, गुरु को भोगना नहीं चाहिए। लेकिन ये जो मित्र हैं उनका रस अलग है, साखिया रस में इंटीमेसी। और कभी कभी कृष्ण के मित्र बोलते हैं कृष्णा तुम्ही आमी एक, तुम्ही बड़ा नाही, मैं और आप एक हैं, ऐसा मत सोचो कि आप सुपीरियर हैं, अरे कृष्ण भगवान है। लेकिन भगवान की योगमाया के प्रभाव से कृष्ण के मित्र सोचते हैं कि हम सब एक ही स्तर पर हैं। कभी कभी कृष्ण भक्तों की सेवा कर रहे हैं, कभी भक्त कृष्ण की सेवा कर रहे हैं। भगवान का एक विशेष गुण है कि अपने भक्तों के प्रेम के अधीन हो जाते हैं और अपने भक्तों के लिए कुछ भी करने को तैयार हो जाते हैं। कृष्ण बलराम गए और जोर जोर से पेड़ों को हिलाने लगे, परसों देखा था वृंदावन में जो एक बंदर जो एक पोल को हिला रहा था, इतने डरा था, इलेक्ट्रिक पोल था एन आर आई टीम के पास में, तो मैं सोच रहा था कि पता नहीं प्रवासी बंदर है बोल भी नहीं सकते, लेकिन यहाँ पर कृष्ण बलराम पल को जाने लगे तो धैना को शुरू आने लगा, बाहर निकला और प्रभुपाद बोलते हैं जो वॉकिंग इट वॉज एज इफ देयर वाज एन अर्थक्वेक, देयर वर फुट स्टेप द अर्थ वुड गो डिप्रेस लाइक पैर अटैक, पूरी धरती कांपने लग जाती। बलराम जी को पहले तो आते रहते जोर से बलराम जी के छाती पर प्रहार किया, फिर से किया, ये तीसरी बार आए तो बलराम जी ने अपने पैर उसको पकड़ा, गोल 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 घुमाना शुरू किया और गोल गोल घूमते इसको जोर से फेंक दिया पेड़ के ऊपर, उसकी मृत्यु हो गई। बोलो दाव जी महाराज की जय। और इतना धीरे बोलने लगता देना का सुख पार्टी में, जोर से बोलो दाव जी महाराज की जय, भगवान की जय। ये उड़िया भाषा में बलाई बोलते हैं ना, तो ऐसे बात करते एक बार बता रहे थे कि मेरा लॉक अच्छा नहीं, लॉक अच्छा नहीं, नया लॉक ले लो, लॉक लॉक मतलब स्टाइल होता है, हर एक चीज को स्वीट करके बोलते हैं। तो भले ही गोलभद्र, मैं एक बार ये देखा था रथ यात्रा में तो उसमें जो अनाउंस कर रहे थे गोलभद्र बोलते हैं, लेकिन हिंदी में बोलते हैं तो भी, लेकिन उड़िया प्रोनाउंसिएशन है। तो बलराम जी ने जो है उसका वध कर दिया, फिर सारे उसके मित्र आने लगे, उसके रिलेटिव्स दे आर ऑल ऑब्वियसली एसिस, यू नो गले का मित्र कोई देवता नहीं हो सकता, वो भी एक पार्टी हो, तो सब आए एक कृष्ण बलराम सब पहनने लगे। तो कई बोलते हैं तो पैनोरमिक सीन, सफेद गधे काले गधे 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 गधे, देवता ऊपर से आकाश की फूलों की बरसात करने लगे, श्री कृष्ण भगवान की जय। फास्ट फास्ट करेंगे क्योंकि मैं शॉर्ट शॉर्ट में सब इम्पोर्टेंट मीनिंग्स को कवर करूंगा। नेक्स्ट इधर ब्रह्मासु, ब्रह्मासु किस रूप में है इस पितांबर को ब्रह्मासु धारण करके आए और कृष्ण बलराम खेल रहे थे। यहाँ रूपा जी बोलते कभी कभी कृष्ण बलराम क्या करते ऐसे गेम खेलते एक फ्रूट को ऊपर फेंकते नीचे आने से पहले उसको दूसरे फ्रूट से मारना, कभी कभी ऐसे गेम ब्लाइंड में जैसे हम आंखों में पट्टी बांधते हैं ऐसे गेम खेलते हैं, कभी कुएं के पास जाकर गालियां देते जैसे आप दीना बंधु प्रभु बहुत सुंदर बताते हैं, कभी कुएं के पास जाकर नीचे बोलते साला। कृष्ण बलराम देव आर एंजॉयिंग वेरी ट्रांसेंडेंटल गेम्स और उस समय ये असुर आ जाता, लेकिन योग माया ऐसे करते कि रोज
कभी नाश्ते के समय एक असुर आ जाता है, कृष्ण बलराम खेलने में इतने मग्न होते हैं पता ही नहीं चलता है, फिर एक असुर आते हैं, असुर को मारने के बाद फिर भूख लगती जाता है, फिर प्रसाद ग्रहण करते हैं, कृष्ण बलराम अपने मित्रों के साथ खा रहे हैं। अपने ग्वाल पोखर देखा है जरा, गिरिराज के पास में ये कुसुम सरोवर के बाद आता है, कुसुम सरोवर से आप मानसी गंगा की तरफ जा रहे हैं, राइट साइड में एक श्याम वन आता है, और श्याम वन के बाद श्याम वन भगवान ने शंकर शिव को मारा, थोड़े आगे ग्वाल पोखर आते हैं, और पिकनिक स्पॉट कृष्ण बलराम वो एक प्रसाद दे देते हैं। ये इंटरेस्टिंग है कि कभी कभी नित्यानंद प्रभु गौर लीला में भी ऐसा बोलते हैं कि हम गंगा के किनारे बैठेंगे और वो यमुना को याद कर रहे, क्योंकि गौर लीला कृष्ण लीला पैरेलल है, क्योंकि गौरंग महाप्रभु कृष्ण है और नवदीप धाम जो है वो वृंदावन धाम है, दोनों में कोई अंतर नहीं। तो इस तरह वो खेल रहे थे, कुलम्बासुर आ गया और कृष्ण भगवान सब जानते हैं वेदा हम समझी तानी, और ऊपर ऊपर से मीठी मीठी बातें कर रहे हैं, अंदर से प्लान कर रहे हैं उसको क्लियर करने में टाइम हो गया इसका। तो कृष्ण भगवान ने ऊपर से कहा, ओ माई डियर फ्रेंड, इट इज वेरी गुड दैट यू कम टू टेक पार्ट इन अवर पास टाइम्स, बहुत अच्छी बात है आप हमारी लीलाओं में आए हैं, नाउ वी प्ले इन पेयर्स, हम दो पार्टी बनाएंगे, कृष्ण पार्टी और बलराम पार्टी, आप कौन से पार्टी में जाएंगे, कृष्ण या बलराम, कितने लोग कृष्ण पार्टी में जाएंगे, कितने लोग बलराम पार्टी में, आज तो बलराम के नाम लो जन्माष्टमी कृष्ण पार्टी ज्वाइन करेंगे, सब लोग करते इलेक्शन के अनुसार पार्टी बदलती है, कृष्ण पार्टी बलराम पार्टी। वो इन्हें कहानी बताना भूल गया, एक बार जब कृष्ण के ऊपर आरोप लगाया जाता है एलिगेशन कि कृष्ण ने मिट्टी खाई है, एलिगेशन कौन FIR कौन लॉन्च करता है, बलराम जी, बलराम जी बोलते हैं कृष्ण ने मिट्टी खाई है, और इसे तो माता जी कहने है तुमने मिट्टी खाई है, नहीं नहीं माता नहीं खाई है, ये बलराम जी बोल रहे हैं ये सब कॉन्स्पिरेसी है षड्यंत्र है, फिर कृष्ण का मुंह खोल के दिखाते हैं सारा ब्रह्मांड है, हम लोग सब जानते हैं कहानी को, लेकिन कल्पना करी सारा ब्रह्मांड देखा, मतलब पूरा ये भागवत विद्यापीठ पूरा देखा हमने, और पूरा गोवर्धन और पूरे मुंबई और पूरा लंदन पूरे ब्रह्मांड स्वर्गलोक इंद्रलोक चंद्रलोक पूरा भगवान कृष्ण के मुँह में, अरु भगवान कृष्ण अर्चन विग्रह के रूप में आते हैं, अरु कृष्ण नाम के रूप में आते हैं, कितना दयालु है कृष्ण, नाम और नामी दोनों में कौन ज्यादा दयालु है, नाम के और ठाकुर के नाम ज्यादा है, नामी अर्चन विग्रह की सेवा करनी है तुम्हें स्नान करना होगा, ब्राह्मण दीक्षा होना जरूरी है, उसमें भी कॉम्पिटिशन होता है, क्योंकि आज आपको अगर कृष्ण बलराम की आरती करना है तो बहुत मुश्किल है, सीनियर डिवोटी होंगे, अभिषेक में लाइन लगी होती है, यहाँ भी अभिषेक होगा, लेकिन यहाँ इसी इसलिए मैं यहीं पर आ गया, यहाँ पे जल्दी नंबर लग जाते हैं, लेकिन हरि नाम में चाहे कोई जूनियर हो सीनियर हो गृहस्थ हो ब्रह्मचारी हो नए भक्त हो वो भी जब चाहे बीट बैग में हाथ डाल दिया या बिना बीट बैग के भी हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। आज के दिन दाऊ जी महाराज से प्रार्थना करने की बिल्कुल नाम में रुचि दो, नाम रुचि जैसे प्रभु जी ने बताया कि नाम रुचि ही सब कुछ है, बिना नाम रुचि के हमारी भक्ति अपूर्ण है, सफलता नहीं मिली, चाहे आप बहुत बड़े करेक्टर हो बहुत अच्छा प्रवचन कर रहे हैं यूट्यूब पे 10 लाख लोग आपको देख रहे हैं, जब तक आपको भगवान के नाम में रुचि नहीं आई मतलब भक्ति की परिपक्वता नहीं है, समय लगेगा। तो बलराम जी की कृपा से स्पेशली नित्यानंद प्रभु के रूप मैं कृष्ण बलराम से प्रार्थना कर रहा था, लेकिन फिर दौड़ते हुए गौर मिताई के पास आ गए, डर लगा बलराम जी का भरोसा नहीं, बलराम जी गुस्से भी हो सकते, नित्यानंद प्रभु ज्यादा दया बोथ आर सेम पर्सन बट मूड इज डिफरेंट। तो भगवान कृष्ण ने दो पार्टी बनाई है, कृष्ण की पार्टी और बलराम की पार्टी, और प्रणवासुर कौन से पार्टी में है, कृष्ण के पार्टी में, क्यों उनको क्या लगा कि कृष्ण ज्यादा शक्तिशाली है, कृष्ण से लड़ना बहुत मुश्किल है, बलराम से लड़ूंगा, उसको बलराम से का मीनिंग नहीं मालूम था, बलराम की स्ट्रेंथ बहुत मटेरियल है स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ। तो अभी गेम खेल रहे थे, जो हार जाती पार्टी वो जीते हुए को कुछ दूरी तक ले जाते, और ये कौन से इलाके में होती है, भंडी रोग, अपन गए भंडी रोग, और स्वीट जगह भंडी रोग, कभी कभी ऐसे छोटे ग्रुप में जाना चाहिए, बड़े ग्रुप में उतना अच्छा लगता है, लेकिन अगर 4-5 ही भक्त हो बहुत अच्छा वातावरण है वहाँ पर, और उस
लास्ट टाइम कहता सोमवती अमावस्या, अमावस्या सोमवार को आती है तो विशेष उत्तम आता है, लेकिन उस समय जाना भक्ति भजन के लिए मुश्किल है, क्योंकि इसमें बहुत भीड़ होती है, मेला लगता है, दो तीन मंदिर के जाए और ब्रज की जगहों को देखना। मेरा कहने का मतलब ये नहीं कि हमें सेवा को छोड़ना चाहिए, सेवा करते करते जब समय मिले तो ये कल सोचना चाहिए कि कब मैं ब्रज के स्थानों में जाऊँ। परम पूज्य राधा गोविंद महाराज भी अभी अपने हेल्थ के कारण ज़्यादा ट्रैवल नहीं कर पाते, लेकिन मैंने सुना है कि रेगुलर भी अलग अलग जगहों पर जाते रहते ब्रज, क्योंकि ये जो ब्रज धाम है भगवान की लीला विरस करी, ये एडवांस ड्यूटी का लक्षण है। प्रीति तद वसती स्थल, जहाँ जहाँ भगवान की लीला हुई है उससे प्रेम करना और अव्यर्थ काल में एक क्षण भी वेस्ट नहीं करना और नाम गान सदा रुचि, नाम गान में सदा रुचि रखना भगवान के लिए। एनी वे प्रणवासु ने कृष्ण का साइड लिया और गेम खेल रहे थे, कृष्ण की पार्टी और बलराम की पार्टी, कौन सी पार्टी जीत गई? बलराम की पार्टी जीत गई। कैसे जीत गई? भगवान की इच्छा से। और अब कृष्ण अपने कंधों के ऊपर किसको लेकर जा रहे हैं? श्री रामा को। और भद्रसेन किसको लेकर जा रहे हैं? ऋषभ को। और ब्रह्मासुर भगवती महाराज को ले जा रहे हैं। और रूपा ये बहुत सुंदर पॉइंट बताते हैं कि कृष्ण से दूर रहने के लिए ब्रह्मासुर बलराम जी को दूर दूर ले गए, वो डर लगा था कृष्ण भी इतना इंटरफेयर नहीं करे, और दूर दूर ले जाने के बाद अचानक असुर को लगा कि बलराम जी तो बहुत शक्तिशाली है। बलराम के पावर को देख के उसने अपना असली रूप धारण किया, जो बहुत भयानक था, काला काला कलंक था, उस पर गोरे गोरे दाऊ जी, ऐसे काले बादलों के बीच में बहुत सुंदर चंद्रमा की किरणें आ रही। और बलराम जी ने देखा कि असुर की आंखें बहुत भयानक है, लाल लाल, और उसके दांत चमक रहे हैं। थोड़ी देर के लिए बलराम जी आश्चर्यचकित हो गए, मेरे कैरियर का साइज बदल गया, आप एक्टिवा चला रहे हैं वो 407 ट्रक बन गया, बलराम बिगन टू वंडर हाउ इज इट दैट ऑल ऑफ अ सडन माय कैरियर हैज चेंज्ड, मेरे वाहन बदल गया, मेरे में जो कार से आया, कौन सी कार थी? ऑल्टो, माइक्रोस्कोपिक कार है ना, शायद ब्रज की सबसे छोटी कार और सबसे फास्टेस्ट भी, अच्छा लेकर आया कभी नहीं, वेरी फास्ट ड्राइविंग, आई डोंट बिलीव बट आई वाज एमिंग नॉट मशीन द डे ओनली, क्योंकि 80 से ज़्यादा मत ले। तो ये छोटी समझो वो कार में जा रहा हूँ, रास्ते में वो एक इनोवा बन जाए या वो 407 ट्रक में आश्चर्य हो गई, कैरियर का क्या होगा। तभी क्वेश्चन होता है हाउ इज इट दैट लॉर्ड बलराम इज वंडरिंग एंड देन ही कुड अंडरस्टैंड, भगवान बलराम जी सोचने ऐसा क्यों हुआ, फिर समझ में आया हाउ कुड लॉर्ड बलराम नॉट अंडरस्टैंड, हाउ कैन अंडरस्टैंड दैट ही कुड नॉट अंडरस्टैंड बियॉन्ड अवर अंडरस्टैंडिंग। ये हमारे समझ से परे है, भगवान कृष्ण भी कभी कभी जब अगस्त का वध करना होता है तो कृष्ण के सारे मित्र अंदर चले जाते हैं, है ना, और थोड़ी देर तक कृष्ण ऐसे खड़े हैं, हमने पेंटिंग देखा है वो कृष्ण, कृष्ण सोच रहे हैं अतः काय कराए सर, अभी क्या किया जाए, अंदर जाएँ कि वेट करें, फिर कृष्ण प्लान बनाते हैं। भगवान की लीला शक्ति, भगवान की लीला शक्ति के कारण ऐसा लगता है कि भगवान को पता नहीं है क्या करना है, मैं तो अंदर प्रभु ये कृष्ण को खोलो देखो क्या करना है, आपके लिखा हुआ है आपके बनाएंगे, लेकिन भगवान कभी कभी ऐसी लीला करते हैं जिससे भक्तों को मोहित करते हैं, भक्तों को आनंद प्रदान, एक्साइटमेंट क्रिएट करते हैं। अब देखेंगे कृष्ण लीला में हर एक असुर को मारा भगवान ने अलग अलग तरीके से, कोई एक स्टाइल नहीं है, अगस्त्य को उसके मुंह के अंदर चले गए तो साइज बढ़ा दिया, बकासुर को कैसे मारा, डाइसेक्शन, बायोलॉजिकल लेबोरेटरी डाइसेक्शन, और कालिया को कैसे मारा, उसको नृत्य कर उसको मारा, उसको शुद्ध करना दिया, और तृणावर को कैसे मारा, ऊपर जाके भारी हो, कृष्ण इतनी सुंदर लीला करते हैं अलग अलग तरीके से, सिर्फ इसीलिए हमारे ऐसे बद्ध जीवों को अपने धाम में आकर्षित करने के, इसलिए ये भगवान की कथाओं को बार बार सुनना चाहिए। इसे कृष्णा पुस्तक कई बार कृष्णा पुस्तक तो मैंने पहले ही पढ़ लिया, बार बार पढ़ना, बार बार पढ़ना,
इसमें इस पुस्तक को पढ़ना मतलब साक्षात कृष्ण भगवान का संग करना। प्रभुपाद लिखते हैं इंट्रोडक्शन में, एनीबॉडी हु रीड्स दिस बुक कृष्ण विल बिकम अ ग्रेट डिवोटी ऑफ कृष्ण। कृष्ण तो यहाँ पर जब बलराम जी ने देखा तो साइज बदल गया, तब वह समझ गए इसका अंत करना चाहिए। उन्होंने अपने दाएं हाथ के गुस्से को एकत्र करके इतनी जोर से प्रहार किया, जैसे उदाहरण दिया गया जैसे इंद्र जो है एक पर्वत के ऊपर वज्र से प्रहार करते हैं, जैसे भगवान बलराम जी ने जो प्रहार किया उसके उसको ऐसा लगा जैसे कि एक सांप है जिसका सिर को छूट छूट कर दिया गया, उसके मुंह से खून आया, जमीन पर गिरे, उसके मृत्यु हो गई। बोलो श्री दाऊद जी महाराज की जय। बलराम जी की जय। सारी बल बल सब दौड़ते हुए बोलेंगे शाबाश शाबाश। जैसे समझो कोई बड़े साधु है ना, जो अपने प्रभुपाद के शिष्य हैं, वो अगर प्रवचन करते हैं अच्छा होता है तो हम धन्यवाद देते हैं, हम शाबाश नहीं बोलते। शाबाशी किसको दी जाती है, जो हमारे से जूनियर हो, बड़ा विचित्र लगेगा कि प्रभुपाद को बोले शाबाश शाबाश। तो यहाँ पर कृष्ण के मित्र बलराम जी को बोल रहे हैं शाबाश शाबाश, क्योंकि कृष्ण बलराम का साक्षात्कार रस नहीं है, ये साक्षी रस है। तो ये दो असुर हैं जो वृंदावन लीला में वध किए जाते हैं। उसके बाद फिर और एक वृंदावन लीला में दो ही असुर हैं। फिर और एक इंटरेस्टिंग कथा है कि जब भगवान बलराम जी क्या नाम जो द्विविधा, यस द्विविधा 67 चैप्टर में, कल मैंने एक क्लास गुरुकुल में लिया था इसलिए मेमोराइज हो गया था। भगवान की कथा ऐसे बार बार बोलते रहना चाहिए, फिर मन को कैसे लगे बोरिंग भी लगे, बोलते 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 फिर टेस्ट आ जाता है। जैसे प्रभुपाद धर्म देते हैं कोई व्यक्ति शराबी कैसे बनता है, आप यदि किसी को प्रत्यक्ष अनुभव है होगा तो भी हाथ ऊपर मत करना। प्रभुपाद जी बोलते पहले शराब में टेस्ट नहीं होता, फिर पीते पीते टेस्ट आ जाता है। और किसके संग में, शराबियों के संग में। आज के दिन हमें प्रार्थना करनी चाहिए नित्यानंद प्रभु से, सबसे बड़े सबसे महान शराबी हैं। बलराम जी नशा पान करते हैं, कौन सा वारुणी पीते हैं, हनी पीते हैं, शहद पीते हैं, लेकिन नित्यानंद प्रभु हरि नाम की मधुरता का आस्वादन करते हैं। वो स्वयं हरि नाम लेते हैं और दूसरों को प्रेरणा देते हैं गाने के लिए, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे। हमारे जीवन का उद्देश्य क्या है, इस नशे में मग्न हो जाना। हमारे जीवन का उद्देश्य एक दिव्य शराबी बन जाना, कौन सा शराब, हरि नाम का अमृत, हरि नाम अमृत। नित्यानंद प्रभु घर घर जाते हैं और सबको हरि नाम देते हैं। नित्यानंद प्रभु का मूड है उदारता की परिकाष्ठा है, क्योंकि चैतन्य महाप्रभु उदार है, लेकिन चैतन्य महाप्रभु इसको रिजेक्ट कर देते हैं, उसको भी नित्यानंद प्रभु घरे लगा देते हैं। एक और कहानी है द्विविधा। द्विविधा एक्चुअली ये वही थे जो रामलीला में भी थे। इंटरेस्टिंग कहानी है, सब जानते होंगे, मैं अपने शुद्धिकरण के लिए फिर से बोलूँ। वो एक्चुअली एसोसिएट ऑफ लॉर्ड रामचंद्र, बट ही वाज नॉट रिस्पेक्टिंग लक्ष्मण। ऐसे अपराध की भावना थी, इसको हमें कई बार हो जाता है, कोई व्यक्ति एक गुरु का आदर करते हैं दूसरे का नहीं करते, कई बार मुँह से निंदा भी कर लेते हैं जिससे कि मेरे गुरु बेस्ट हैं। बस हर व्यक्ति का अधिकार है कि मेरे लिए मेरे गुरु बेस्ट हैं, लेकिन दूसरों की निंदा नहीं करनी चाहिए, ये वैष्णव अपराध हो जाता है। जैसे गौर लीला में थे वो क्या था, कृष्णा शरीर गोस्वामी के भाई थे गुणानव मिश्र। गुणानव मिश्र जो है वो चैतन्य महाप्रभु का आदर करते थे, नित्यानंद प्रभु का अपराध करते थे। चैतन्य महाप्रभु को ये बहुत परफेक्ट है, नित्यानंद प्रभु के मजाकी है। और एक बार एक भक्त उनसे मिलने के लिए आए जो नित्यानंद प्रभु के पार्षद थे, क्या नाम था, विनयकेतन रामदास। विनयकेतन रामदास तो मजाकी थे, वो चलते चलते गाते हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, मजाक करते। कोई उनको प्रणाम करता वांछे कल्प करो व्यस्त, तो क्या करते भाग के उसके पीछे बैठ जाते हैं। अब कैसे लगे तो कभी कभी वैष्णव का व्यवहार इतना सरल और मजाकी होता है तो उसके कारण लोग अपराध कर बैठे। वैष्णव मेरा क्रिया मुद्रा विज्ञान विजय, यू कैन नॉट अंडरस्टैंड द बिहेवियर ऑफ ग्रेट सोल्स।
whenever two great souls have different of opinion, they may be fighting also, but that may be for serving Krishna. If two devotees are fighting, you take the side of one and criticize the other, they both will go back to Godhead and you will go to hell. अगर दो वैष्णव का झगड़ा होता है ना, बोलते ये बहुत अच्छा है, ये तो नकली है, तो भगवान बोलेंगे दोनों असली है, तू नकली है। तो बहुत केयरफुल वैष्णव के लिए, कभी कभी इसका साइड लेना रिस्की है, पता नहीं हमें पूरा डिटेल्स, इसने गलती भी की है, बोला कि भगवान ठीक करेंगे, मैं तो मैनेजमेंट में नहीं हूँ तो मुझे गलती देखनी नहीं, होगी तो भी भगवान ठीक करेंगे। इसका बोलते हैं निंदा शून्य। रघुनाथ भट्ट गोस्वामी का गुण था, तो कभी किसी वैष्णव की निंदा नहीं सुनते, और किसी की गलती होती बोलते भगवान ठीक करेंगे। Why should I unnecessarily take bad karma upon me? ये किसी ने निंदा की और अगर उसने सही में की है और मैं दूसरों को बताता हूँ, उसका कर्म मुझे भी लेना पड़ता। यहाँ पर द्विविध गोविंदा भी ऐसे ही थी। अभी विनयकेतन रामदास के केस में गुणानंद मिश्र ने अपराध किया, वो आए मंदिर में, आरती हो रही थी, अगर आरती हो रही थी जो बड़े संत आते हैं आरती छोड़ के उनका स्वागत करना चाहिए, लेकिन गुणानंद मिश्र ने बोला ये कौन है, ये नित्यानंद के पार्टी का है, आई डोंट केयर, मैं गौरंग महापुर की टीम का हूँ। इसलिए क्या हुआ, इस अपराध के कारण विनयकेतन रामदास गुस्से हो गए और अपनी मुरली तोड़ के चले गए। विनयकेतन रामदास गुस्से क्यों हुए, एक वैष्णव का अपमान होने पर क्रोधित नहीं होना चाहिए, तो क्यों गुस्से हुए, क्योंकि वो सोच रहे थे ये अपराध मेरा नहीं है, ये अपराध नित्यानंद प्रभु के प्रति है, ऑफेंडिंग मी इज ऑफेंडिंग लॉर्ड नित्यानंद। और बाद में गुणानंद मिश्र को किसने समझाया, कविराज गोस्वामी। ऐसे यहाँ पर लिखते हैं कविराज गोस्वामी टोल्ड हिम बेटर यू कम एन एथिस्ट रादर देन क्रिटिसाइज वन एंड प्रेज द अदर। नास्तिक बन जाना अच्छा है, वैष्णव में ये बहुत अच्छे हैं और ये गुरु है ना वो उतने प्योर नहीं है, कंपेरिजन करना बहुत बड़े अपराध का कारण बनता है। क्योंकि देखो प्रभुपाद के सारे शिष्यों में प्रेम का संबंध होता है, लेकिन जो उस स्तर पर नहीं है वो भौतिक स्तर पर जज करने का प्रयास करते हैं। गुरु को साधारण मानव मानना बहुत बड़ा अपराध है, नरकीय बुद्धि है। बाहर से देखें तो कोई बहुत बुद्धिमान है, कोई कम बुद्धिमान है, कोई गुरु बहुत अट्रैक्टिव पर्सनैलिटी है, कोई ज़्यादा अट्रैक्टिव नहीं है, लेकिन मटीरियल थिंकिंग है। क्योंकि गुरु नित्यानंद रूप के प्रतिनिधि हैं, इसलिए वो भारी रूप से कैसे भी हों तो हरिनाम बांट रहे हैं, हरिनाम ले रहे हैं, वो गुरु हैं, वो भगवान के प्रतिनिधि। डू नॉट ट्राई टू जज एक्सटर्नली। यहाँ पर द्विविध वो भी ऐसे अपराध कर रहा था, वो भगवान राम की बहुत प्रशंसा करता था, लक्ष्मण का अपमान कर रहा था। फिर ऐसे लग रहा है कि वो काफ़ी उम्र हो गई, त्रेता युग से ही बन गई, युग से डॉक्टर युग में वेरी लॉन्ग गए, सब पकड़ेंगे परशुराम से इटरनली। तो यहाँ पर एक बार क्या हुआ कि विविध उस इलाके में द्वारका या द्वारका की लीला में, और वहाँ पर बलराम जी कुछ अपने पार्षद स्त्रियों के साथ लीला कर रहे थे, तो विविध वो वहाँ पर आए और बलराम जी बहुत सुंदर लग रहे थे। बलराम जी ने वारुणी पी थी, बलराम जी पी सकते हैं, हमने हमें नहीं पीना चाहिए। ये रीति वर्ष में भगवान को पान अर्पण करते हैं राधा श्याम सुंदर, लेकिन हम प्रसाद ग्रहण नहीं करते वो तो पान का, तो और उनकी आंखें ऐसे लग रही थी जैसे झूम रहे सब। देखेंगे जब रथ यात्रा के समय जब बलराम जी बाहर आते हैं तो क्या मेरी कौंडी होती है, और भी मैं हर बार कोशिश करता हूँ कि यहाँ किचन इलाका है उधर खड़े रहो तो पूरे बलराम जी दिखाई पड़े। अब बलराम जी देखे कैसे चलते हैं, इट्स नॉट लाइक अ ओबीडियंट सर्वेंट सलाम कर रहे हैं, पूरा वो क्या तैयार होता है, वो पूरा सजा हुआ होता है, कभी इधर देखते हैं कभी उधर देखते हैं। एक बार तो मेरे को बहुत स्वास्थ्य खराब हो गया था, श्री केशव प्रभु जी और भक्तों की प्रार्थना से है मेरे हार्ट ऑपरेशन हुआ, भक्तों ने बहुत प्रार्थना की थी। तो ऑपरेशन के बाद मुझे कहा गया रथ यात्रा मत जाओ, मुझे जाना ही है, ठीक है आप दूर से देखना। तो बहुत दूर से देख रहा था, हर साल पास देखने की आदत थी, उतनी दूर से भगवान मेरी तरफ देख रहे हैं कि नहीं पता नहीं। तो जगन्नाथ जी का विग्रह और नशे में चल रहे हैं, मैं प्रार्थना करा था और पूरा 90 डिग्री भगवान ऐसे मुड़ गए। मेरा ही नहीं, सबका अनुभव है, जो भी रथ यात्रा में जाते हैं भगवान हर एक भक्त को रिकग्नाइज कर रहे हैं। भगवान जगन्नाथ फेसबुक पे नहीं है, उनका फेस बहुत सुंदर है।
हमारा फेस सुंदर नहीं करते फेसबुक में लगा देते भगवान जगन्नाथ है ना, उनका ट्विटर नहीं है, कितने सारे लोग उनके साथ ट्वीट कर रहे हैं। यदि हम हरी नाम दे रहे हैं तो भगवान के साथ हम वार्तालाप कर रहे हैं। तो यहाँ पर बलराम जी बहुत प्रांजल नशे में थे और विविध देख रहा था, इस देखना नहीं चाहिए कब बलराम जी गोपियों के साथ लीला कर रहे हैं या यहाँ पर रानियों के साथ। तो वो वहाँ पर आकर की लकीला इसको बोलने लगा, इससे बलराम जी का माइंड डिस्ट्रैक्ट हो गया। और फिर जानबूझ के वो जो स्त्रियाँ थे उनके पास आकर गलत तरीके से व्यवहार करने लगा, तो बलराम जी को बहुत गुस्सा आया। और बलराम जी पहले सहन करते रहे, फिर बाद में एक पत्थर लिया और जोर से दिव्य पर फेंक दिया, दाऊजी महाराज की जय। लेकिन दिव्य तो मारा नहीं, वो एक्सपर्ट था। उसने क्या किया, तो वारुणी का जो बर्तन होता है वही बलराम जी से हाथ में पकड़ लिया और वो हाथ में पकड़ के बस वापस ले लिया और वो बलराम जी के कपड़े फाड़ने लगा। तब बलराम जी ने देखा कि अब इसका समय आ रहा है, उसको मारना है। भगवान बलराम जी ने इस बार अपनी गदा हाथ में ली और बड़े जोर के साथ उनको मारने का प्रयास किया। लेकिन इसके पहले कि बलराम जी आक्रमण करे, उस असुर ने एक बड़ा ओक ट्री उन्होंने एक पेड़ हाथ में ले लिया और बड़े जोर के साथ बलराम जी के सिर पर आक्रमण किया। बलराम जी को ऐसा लगा जैसे वे पर्वत के ऊपर फूलों की बरसात करे, उन्होंने सहन कर लिया। फिर बलराम जी जाके गदा को हाथ में लिया, बलराम जी की गदा का नाम क्या, कृष्ण की गदा तो कौमुदी होते हैं, बलराम जी गदा का नाम है सुनंदा। सुनंदा को हाथ में लिया और गुरुदेव से जोर से आक्रमण किया, पूरा शरीर खून खून होने लगा, लेकिन फिर भी वो लड़ता गया। महाभारत में देखते हैं कई असुर हैं उनका हाथ कट जाता है फिर भी लड़ाई कर रहे हैं। उत्साह धैर्य निश्चय असुरों से भी हम सीख सकते हैं। इस बार क्या होता, पूरा शरीर खून खून हो गया, उसने और एक पेड़ लिया और बलराम जी पर फेंका। बलराम जी ने अपनी गदा से उस पेड़ को ऐसे क्रिकेट में कर दूर फेंक दिया। तो क्रिकेट भी है कृष्ण लीला में, बलराम जी क्रिकेट खेल रहे हैं यहाँ पर। उसके बाद फिर उसने एक और पेड़ लिया और बलराम जी पर आक्रमण किया, बलराम जी उसको भी टुकड़े टुकड़े कर दिया। फिर उसको लगा पेड़ नहीं रहे, पूरा जंगल खत्म हो गया। फिर उसने कुछ शिलाओं को लिया, पत्थर फेंकने लगे, फिर वो भी नहीं रहा। फिर उसके बाद सोचा कि मैं हाथ से प्रार कर जोर से बलराम जी को पीटने लगे। और अंत में भगवान बलराम जी ने देखा इसके पास कोई अस्त्र नहीं है, तो बिना अस्त्र के मुक्के से उसके जो कॉलर बोन है उसके ऊपर ऐसा प्रहार किया कि पूरे शरीर से खून की उल्टी हो, जमीन पर गिर पड़ा, उसके मृत्यु हो गई। बोला दाऊ जी महाराज की जय। सारे भक्त बलराम जी का गुणगान करने लगे। अगली इंटरेस्टिंग लीला है ये सांब की लीला। सांब आप जानते हैं वो कृष्ण और जाम्बवती के पुत्र थे। सांब अम्ब यानी माता, माता के बहुत करीब रहते थे। सांब विचित्र लीला है समझना कि क्यों वो लक्ष्मणा के साथ विवाह करना चाहते, दुर्योधन की बेटी थी। तो एनीवे ये तो जो भगवान के पार्षद हैं वो तो हमारे भौतिक तल के ऊपर नहीं है। तो सांबा का विवाह होना था लक्ष्मणा के साथ, लेकिन ये दुर्योधन को पसंद नहीं था। तो सब गुरु मनुष्यों ने क्या निश्चय किया कि हम सांबा को पकड़ लेंगे और लड़ाई में पराजित करके उसको बंदी बना लेंगे। तो ये सब वहाँ पर आए, जैसे भीष्मदेव, धृतराष्ट्र, कर्ण, दुर्योधन, यज्ञ केतु, ये सब महारथी थे। ऐसे बोलते महाभारत महारथी, एकरथी और रथी, एकरथी रथी और महारथी, छोटा कार, अल्ट्रो, इनोवा, फॉर्चुनर है ना, अलग अलग कैटेगरीज के। ये महारथी मतलब बहुत सारे हजारों सारथी से लड़ाई कर सकते हैं और ये सब मिलकर आक्रमण करने के लिए आए। और बोलने लगे सांब तुम रुक जाओ, तुम कहाँ भाग रहे हो लक्ष्मण को ले जाकर, हम तुमसे लड़ना चाहते हैं। सांब ने बहुत चतुराई से लड़ाई की, एक एक करके सबको पराजित कर दिया। लेकिन फिर सब ये छह महारथी मिलकर, जैसे अभिमन्यु को जैसे घायल किया गया, उधर से सब ने मिलकर सांब को घेर लिया और अन्यायपूर्वक उनको बंदी बनाकर लेकर चले। अब ये समाचार
इसको मिल गया कृष्ण को, कृष्ण द्वारका में थे। अब ये लीला हो रही है हस्तिनापुर के पास में, कृष्ण को कैसे पता चल गया, बलराम जी कैसे पता चल गया, नारद मुनि, नारद मुनि पास्टर है व्हाट्सएप ग्रुप, नारद मुनि का इंटरनेशनल पासपोर्ट अभी से। तो नारद मुनि कृष्ण के पास आकर समाचार दिए कि आपके प्रिय पुत्र सांब को गिरफ्तार कर दिया गया। ये सुन के उग्रसेन महाराज बोले अभी हम आक्रमण करते हैं, हम कौरवों को सिखाएंगे कि उनके औकात कहाँ है। लेकिन बलराम जी का थोड़ा दुर्योधन के प्रति सॉफ्ट कॉर्नर था, क्योंकि दुर्योधन को उन्होंने ही सिखाया था ना गदा चलाना, तो गधे को गदा चलाना भगवान बलराम जी से। अभी ये भी समझना बहुत मुश्किल है, पर्सनली मुझे पूरा समझ में नहीं आया कि क्यों बलराम जी ऐसे व्यक्ति को गदा चलाना सिखा रहे जो भक्तों का द्वेषी है। मैं सोचा था कि समथिंग लाइक नित्यानंद प्रभु एवरीवन जगह ही मलाई, नित्यानंद को जगह ही मलाई कर देता। महाभारत की लड़ाई के बाद भी बलराम जी दुर्योधन को जाकर दुर्योधन का हेल्प करने का प्रयास। तो बलराम जी बोले देखो सब पांडव के साथ लड़ने, पांडव क्योंकि अर्जुन के समय कौरवों की तरफ एक पार्टी, भगवान बलराम जी ने रोक दिया सब, ये तो मुझे लड़ाई करने जाए रुक जाओ मैं इसको समझाने का प्रयास करता हूँ। बड़े प्रेम के साथ गए और दुर्योधन को पता चला साक्षात बलराम जी आ रहे हैं, इतने खुश हो गए और वो आरती करने के लिए आ गए रास्ते पर, आरती किया अगरबत्ती घी लैम्प्स और मक्खन और चंदन अर्पण कर रहे थे। अब बलराम जी का मैसेज और ग्रेव मैसेज, read the words, very strong words. Balaram is sending a deep message to all the Kuru dynasties. My dear friends, this time I have come as a messenger with the order of the all-powerful King Ugrasen. Ugrasen ki agya hai. Without wasting a moment, please carry out this order. Ye agya palan karo. Aap sab ne milkar Sambh ko giraftar kiya hai. Hum bahut ये सुन के हम बहुत गुस्से में हैं, लेकिन फिर भी हम आपके साथ अपना संबंध बनाए रखना चाहते हैं। कजन ब्रदर्स अर्जुन, अर्जुन की जो माता है उस देवी की बहन है, फैमिली कनेक्शन, इसलिए आपको एक चांस दे रहे हैं, इमीडिएटली रिलीज सांब एंड ब्रिंग हिम विद हिज वाइफ लक्ष्मणा बिफोर मी, साइंड बलराम। डायरेक्ट मैसेज, जब बलराम जी ऐसे बोले तब गुरु वंशी जो हंसने लगे, ये क्या बकवास कर रहे हैं, ये शब्द बलराम जी बोल रहे हैं इसका मतलब कलयुग शुरू हो गया है। ये हमें लगता है कि बलराम जी के शब्द ये लैंग्वेज ठीक नहीं है, ऐसा लगता है कि जूते जो है सिर के ऊपर आना चाहिए, कितना बड़ा अपमान है बलराम जी का। द गुरु वंशी द सेइंग दैट द शूज वांट टू टेक द प्लेस ऑफ द हेड, यू गाइस यू आप सब लोग हो जूते के समान यदुवंशी और हम गुरुवंशी सिर के समान है, हमारा परिवार से संबंध है और फैलाव कर रहे हैं हमारे साथ बैठकर खाने की सोने की, लेकिन आप अपने औकात को जान लो, प्लीज अंडरस्टैंड यू आर नथिंग कंपेयर टू अस, आप सबको हमने आशीर्वाद दिया है तभी आप छत्र ले रहे हो, हमने आशीर्वाद दिया है तभी आप मुकुट पहन रहे हो, ये आपका बिस्तर आपके आसन ये हमारी देन है, एक्चुअली ये आप उसको उपयोग करने के लायक नहीं हो। कृष्ण बलराम को बोल रहे हैं यू आर नॉट फिट टू यूज ऑल ऑफ दिस थिंग्स बट बिकॉज यू आर अ फैमिली मेंबर्स वी आर गिविंग यू कंसेशन। और अब बहुत हो गया, इनफ ऑफ इम्प्यूडेंस, वी विल नॉट अलाउ यू, आप सबको इधर देना ऐसा है जो शाम को दूध पिलाने के बराबर है, यू हैव द ऑडेसिटी, आपकी इतनी हिम्मत कि आप हमारे को संदेश दे रहे हो ऐसे, आप जानते हो हमारी क्या शक्ति है, हमारी सेना में भीष्म है, द्रोणाचार्य हैं, अर्जुन हैं,
अगर ये सब व्यक्ति इसके साथ हैं तो उसकी विजय निश्चित है। जैसे शेर के सामने भेड़िया क्या कर सकते लैम, जैसे एक लैम इन फ्रंट ऑफ द लायन कैन नॉट डू एनीथिंग, ऐसे हमारे सामने आप सब कुछ भी नहीं कर सकते। लोग जब कमेंट करते व्हाई दिस स्पोक लाइक दिस, क्या सब बोले, बिकॉज दे हैड बिकम प्राउड, अभिमान हो गया। अभिमान ही भक्ति का सबसे बड़ा ऑब्स्टेकल है। काम क्रोध लोग तो खराब चीज है, लेकिन अभिमान अगर हो जाए तो भक्ति करना मुश्किल हो जाता। अभिमान के कारण हम किसी सीनियर डिवोटी की बात नहीं सुनते, गुरु की बात भी नहीं सुनते, और फिर हम अपने आप के पतन का कारण बन जाते। तो औरों का अभिमान हो गया था और बलराम जी सुन रहे थे कि बस बिकमिंग एंग्री, ऐसे उसकी आंखें ऐसे दिए थे लाल कोले की तरह। रूपा जी बोलते हैं वो सो एंग्री इट डिफिकल्ट फॉर एनीवन टू लुक एट हिज फेस, इतना गुस्से हो रहे थे। एंड देन ही स्टार्टेड लाफिंग, it is true that if a man gets opulence, beauty, he becomes proud. अभिमान हो गया आपको सुंदरता का। Now I will use the only logic to control the animals is to keep a stick. दांतों के भूत बातों से नहीं मानते। मैं युवा से महाराज को समझा रहा था कि लड़ाई मत करो, लेकिन आप सब नहीं स्वीकार करें इस बात को। मैंने आप बचाने का प्रयास किया, yet these rascals behave like this, आप शांति नहीं चाहते, आपने इतने बकवास किए, इतने गालियां दी। आप बोल रहे हो कि यदुवंशी अधिकार नहीं है, आप जानते नहीं हो यदुवंशी कौन है। इंद्र वो भी यदुवंशी की आज्ञा पालन करते हैं, उग्रसेन वो भी यदुवंशी के लीडर हैं, आप जानते नहीं हो कि यदुवंशी इतने महान है कि पारिजात वृक्ष, स्टोरी कृष्णा वेल टू गेट दैट पारिजात वृक्ष, कृष्णा और पारिजात फूल है। रूपा जी बोलते हैं कृष्णा एक हैंड पैक हस्बैंड बनते हैं। हैंड पैक हस्बैंड मतलब जोरू का गुलाम, तो ब्रह्मचारी है कि सब अपने पक्का है। अधिकांश केस में बना ही होता है फैमिली लाइफ को स्मूथ होने के लिए, सब पार्ट नॉट 100% बट सम पार्ट। तो वो कृष्णा रुक्मिणी, रुक्मिणी को एक फूल मिला था सत्य भाव, बोले मुझे भी चाहिए, बोले कि नेचर होता है माता इसके घर में ये है, मुझे भी चाहिए, इसके घर पे तेज के घर में ये फैसिलिटी है, मुझे भी चाहिए। तो कृष्णा इतने महान है कि उन्होंने इंद्र को पराजित कर दिया, और आप बोले वो कृष्णा के पिता उग्रसेन वो बैठने के लायक नहीं है, आप तुमको सबक सिखा रहे हैं, और तुम बोल रहे हो कि हमको वी हैव नॉट हैड द राइट टू पुट ऑन द अम्ब्रेला रॉयल थ्रोन। Does that mean that Krishna, who is the Lord of the universe, Lord of husband of goddess of fortune, cannot use this peripheral area? क्या भगवान कृष्ण छत्र नहीं उठा सकते, ये आप बोल रहे हो। और नेक्स्ट पॉइंट गंगा के बारे में, ये गंगा वाटर इनंडेट द होल वर्ल्ड, गंगा माता पूरे दुनिया में फैली है, उसकी शक्ति कहाँ से आती है, क्योंकि भगवान के चरणों से आई, विष्णुपदी विष्णुपदी। और आप बोल रहे हो कि गंगा को वो भगवान के चरणों को अधिकार नहीं है, बड़े बड़े देवता ब्रह्मा शिव और लक्ष्मी सब भगवान को प्रणाम करते हैं, और आप बोल रहे हो राजगति कृष्ण के लायक नहीं है। अब मुझे पता चल गया तुमका अभिमान हो गया है, तुम्हारी मृत्यु सिर पर लटक रही है, अब मैं तुमको दिमाग ठिकाने पर ले आता हूँ, आई विल ब्रिंग देम टू देयर सेंसेस, दिमाग ठिकाने लेकर अगर मैंने नहीं किया तो मेरे गलत होगा, ऐसे बोलते प्रभुपाद लिखते हैं। Lord Balaram was so furious, so angry that it appeared he was going to burn the whole cosmic creation to ashes. पूरे ब्रह्मांड को कहाँ गया, मुंबई लंदन टोक्यो, भगवान के लिए पॉसिबल। एक बार किसी ने पूछा रूपाल क्या भगवान ऐसा पर्वत बना सकते हैं जो इतना भारी हो जो स्वयं नहीं उठा सके। भगवान ऐसा पर्वत उठा रहे हैं बना रहे नहीं उठा सकते तो बोले भगवान उठा नहीं सकते। फिर आप बोलोगे नहीं बना सकते ऐसा पर्वत तो बोले भगवान बना नहीं सकते। तो प्रभुपाद जी क्या बोले, भगवान ऐसा पर्वत बनाएंगे जो इतना भारी को नहीं उठा सकते और फिर लास्ट में उठा भी देंगे। कर्तुम अकर्तुम अन्यथा कर्तुम। तब बलराम जी इतने गुस्से हुए कि उन्होंने पूरे अपने हल से पूरे हस्तिनापुर शहर को उखाड़ दिया, और
मैं या बैठे और पूरा सिटी हरी बोल और प्रेमानंद अस्सी का स्विमिंग पूल में डाल रहे थे, पूरा पूरे पूरे हस्तिनापुर शहर को गंगा जी में डाल रहे थे और सारे नागरिक दौड़ते हुए सब आए। सबसे पहले लक्ष्मण और राम का शुभ विवाह शुभ विवाह शुभ विवाह जल्दी कर दो कोई बात नहीं, और दौड़ते हुए आए। और बलराम जी आप तो बहुत दयालु हो, दुर्भाग्य के साथ शक्ति को भूल गए थे, सब कुछ कारण का तो ट्यूबलाइट जल गई। वी आर ऑल पपेट्स, यू आर द पपेट हियर, यू आर द ओरिजिनल क्रिएटर, यू आर द कॉज ऑफ ऑल कॉजेस। भक्ति लोगों के सारे कानून ने सारे प्रेयर्स की देवी वर्ष के सब भूल दिए। नाउ वी आर कंप्लीटली सरेंडर्ड टू यू, प्लीज गिव अस प्रोटेक्शन, प्लीज आई ऑफर माय ऑब्लिगेशंस टू यू अगेन एंड अगेन। भीष्म देव द्रोणाचार्य अर्जुन भी सब प्रणाम करने लगा, अर्जुन गुरु मंत्र प्रदान कर रहे हैं। गुरु एक्चुअली कुरुक्षेत्र दोनों के लिए, पांडवों के लिए भी कौरवों के लिए। ये तो धृतराष्ट्र ने भेद किया, ममता पांडवाश चाहिए। एक्चुअली गुरु महाराज गुरु जो है वो एंसेस्टर हैं इस वंश के, कुरुक्षेत्र गए हैं। कुरुक्षेत्र में मैं जब इस्कॉन में ज्वाइन किया तो पहले साल में कुरुक्षेत्र में था और वहाँ पर इंजीनियरिंग कॉलेज में मेरे सेवा लेक्चरर थे। मैं कुरुक्षेत्र में था लड़ाई के लिए नहीं, पढ़ाई के लिए। एक बार हमारे कुरुक्षेत्र टेम्पल में जो प्रॉब्लम चल रहे थे मैंने जो थोड़े कर्मचारी थे क्या देव तो महाराज जी को मैंने बताया प्रभु पूज्य राधानाथ महाराज को कि हम थोड़े ही कर्मचारी हैं फिर भी टेम्पल में रहते हैं, फिर भी लड़ाई हो रही है कुरुक्षेत्र में। तो महाराज मुस्कुरा के बोले After all, it is Kurukshetra. What can you expect? जगह का भी प्रभाव पड़ता है ना, तो स्पिरिट आ जाते हैं। तो यहाँ पर सब दौड़ते हुए आए और बहुत प्रणाम करने लगे। फिर राम जी तो माफी मांगने लगे, दुर्योधन लक्ष्मण और शाम को लेकर आए 10,000 घोड़े 1,200 हाथी पैक करके रखा था, रेडी था 1,000 दासी, शिव विवाह बिना कार्ड छापे विवाह करा दे, ले जाओ हमको माफ कर दो, हमारे अपराध को माफ कर दो। प्रभुपाद जी बहुत सुंदर पॉइंट बताते हैं, लॉर्ड बलराम जब वापस आए, अभी सोचिए बलराम जी अकेले गए थे, मतलब कृष्ण को नहीं आर्मी को नहीं ले गए, अकेले ही ना थे। अभी हमारे यहाँ कोई पुराने बिल्डिंग को तोड़ना हो तो क्या जेसीबी होता है ना मशीन, जेसीबी या जेबीसी क्या होता है वो ऊपर उठाने के लिए, नहीं अपराध नहीं करते, मजाक में बोल रहा हूँ। जेबीसी क्या करते हैं अनर्थों को निकालते हैं और जेसीबी जो है पुराने बिल्डिंग को निकालते हैं। लेकिन मैंने देखा एक बिल्डिंग को तोड़ने में 6-7 घंटे लग जाते हैं, डिमोलिशमेंट आता है। बलराम जी सब कुछ फास्ट करते हैं, पूरा हाई स्केल। आज मैं एक प्रार्थना कर रहा था बलराम जी, मेरी स्थिति ऐसी है आपने जैसे हस्तिनापुर शहर को उखाड़ दिया वैसे मेरे सब हृदय की गंदगी को निकाल दो, सारे अनर्थ को निकाल के फेंक दो। तो धाव जी महाराज की जय।